हेलो दोस्तों। तो आप सभी कैसे हैं? आई होप, मैं आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे व स्वस्थ होंगे। मैं डॉक्टर राहुल BMS MD CMSED। तो आज मैं लेके आया हुआ दोस्तों आपके लिए कफ नील एलिमेंट्स कंपनी का। ये जो कफ नील है दोस्तों, ये गीली सूखी खांसी के लिए है। जैसे गीली सूखी खांसी के लिए है, जैसे खांसी हो जाती है और वो लॉन्ग टाइम तक रहती है और वो बहुत दवा खाने के बाद काम नहीं हो पाता अपना। तो ये सिरप आप लेओगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। जैसे सभी प्रकार की गीली सूखी खांसी के लिए, मधुमेह रोगियों के लिए खांसी के लिए है। जैसे मधुमेह हो जाता है किसी को, शुगर वगैरह या कुछ और प्रॉब्लम हो जाती है उनको, तो ये आप सिरप ले सकते हो। ये सिरप का आपको शायद 100 ml में मिलता है और 190 MRP के आसपास इसकी MRP है। और आप इसकी डोज सुबह शाम एक एक ढक्कन ले सकते हो, यानी कि 10-10 ml आप ले सकते हो दोस्तों। ये तुलसी वसा का कुलचन, यष्टि मधु, पीपली, बनावसा, ये इनसे मिलके बना है, मुख्य घटक है इसके। और इसका फ़ायदा एंटी बैक्टीरियल और एंटी एलर्जी एक्टिविटी प्रदान करता है। मस्ट सेल को बढ़ाने से रोकता है, हिस्टामाइन को रोकता है, गले की खराश और दर्द कम करता है। मतलब गले में अगर खराश हो रही है, दर्द हो रहा है, या गले में खांसी से कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, या चेस्ट इन्फेक्शन है। खांसी से क्या होता है कि चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है अपने गले में, जैसे कफ बन जाता है चेस्ट में। जैसे बहुत लॉन्ग टाइम तक रहती है खांसी तो कफ बन जाता है, प्रॉब्लम जैसे आने लग जाती है। जैसे अपन चलते हैं उस टाइम भी अपने को खांसी होना, या कुछ सांस फूलना, या कुछ ऐसी प्रॉब्लम होना, बार बार खांसी आना। अगर आपको बार बार यही प्रॉब्लम आ रही है, जैसे बार बार खांसी आ जाती है, बार बार कफ बनता है, तो आप इस सिरप का दोस्तों एक बार यूज़ करके देखिए। और वीडियो अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब या लाइक वीडियो को करें। उम्र व तरीका मतलब कि मान के चलो 5 साल के आगे 2 बच्चे बड़े चम्मच दिन में 2 बार, सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद आप इस सिरप को ले सकते हैं। नोट कफ नील लेने के बाद 15 मिनट तक कुछ खाना पीना नहीं है। मतलब कुछ खाना पीना नहीं है, खाना नहीं खाना है, पानी भी नहीं पीना है। पानी पीने से क्या है कि ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। अगर आप सिरप ले रहे हो तो उसके 10 से 15 मिनट के बाद आपको खाना खाना है और पानी भी पीना है। तो दोस्तों, ये एलिमेंट्स कंपनी की ये सिरप है। आपको अगर चाहिए तो मेरे को कमेंट कर सकते हो आप। और ये 190 रुपये की MRP में है और ये इस सिरप का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर मैं इसकी बात करूं तो कफ नील एक बहुत ही एक जो है, ये बहुत ही अच्छा इसका फॉर्मूला है। और ये सभी मुख्य घटक से तुलसी, वसा का कुंचन, यष्टि मधु, पीपली, बनावसा, ये इन सभी से मिलके बना है। तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, सभी प्रकार की गीली सूखी खांसी के लिए, मधुमेह रोगियों के लिए ये बहुत फायदेमंद सिरप हुआ है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे आपको दोस्तों तो लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। अगर सिरप मंगवाना हो तो मेरे कमेंट में आप रिप्लाई कीजिए और ये आपको 190 रुपये में आपके घर पे होम डिलीवर की जाएगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत।